So in the last class I was discussing duality, है ना? So I explained that one algorithm you can say कि how to change a primal into dual, है ना? Every primal has a dual, so we can change a primal into dual. So there were some rules, है ना? So the main table which I explained there, that is the important thing. How we can convert. So let us take one problem. वो टेबल आप सब लोगों ने बना ली थी ना, प्राइमल एंड डुअल की. इफ प्राइमल इज मैक्सिमाइज टाइप, डुअल विल बी मिनिमाइज टाइप, दैट टेबल. ओके, यस सर यस ओके. तो लास्ट क्लास में कुछ कनेक्शन प्रॉब्लम भी हो रही थी, तो प्रॉब्लम एक आपकी रह गई थी. सो लेट अस टेक वन प्रॉब्लम. इन द प्रॉब्लम अगेन आई विल एक्सप्लेन दिस थिंग, हाउ वी कैन टेक प्राइमल टू डुअल. So let us take one simple problem. Write the dual of, write the dual of max of z is equal to x1 plus 2x2 plus 3x3 subject to the constraints 3x1 plus x2 less than equal to 70 minus x1 plus x2 plus 4x3 less than equal to 30 2x1 minus x2 plus 3x3 less than equal to 60. Okay, and these x1, x2, x3, they are positive and non-negative. So it was a problem. So I want to write its dual. You know? So as I told you, for every constant, there is assigned a prior variable in dual, and for every variable in primal there is assigned a dual in the constraint. Har ek primal variable ke liye dual constraint hoga aur har ek primal constraint ke liye dual variable hoga. So first thing I will see ke how many dual variables are there. So how many dual variables will be there? Kyun bhai Kumbar Ali? Yes sir. Was there my last class? No sir. तो आपने कोई लेक्चर देखा? अपलोड किया था मैंने? नहीं देखा? फिलहाल नहीं देखा सर. देखिएगा उसको भी. लेक्चर अपलोड इसलिए किए जा रहे हैं कि अगर आप क्लास में ना हो तो कम से कम लेक्चर देख लें. बताइए मारूफ आलम, आप थे क्लास में? मारूफ मारूफ साहब तो अभी नहीं है क्लास में लग रहा है. साकिब उस्मानी, यस सर, बताइए थे आप लास्ट क्लास में? आई थिंक यस सर. तो हाउ मेनी वेरिएबल्स आई नीड, डुअल वेरिएबल्स आई विल बी हैविंग, याद है कुछ कंसेप्ट? नहीं याद. भूल गए सब. किसी को याद है कि क्या बताया था मैंने अभी पहले? बल्कि इस स्टेप को बताया भी अभी. कोई बताए हाउ मेनी डुअल वेरिएबल्स आई विल नीड, I will have actually not need, यहाँ पे तो है ही आपके पास. इसको चेंज करेंगे. हाँ तो पहले हम ये देखेंगे कि dual variables कितने हैं. तो मैंने बताया ना उसमें एक rule लिखा था, for every constant of primal there is a dual variable. तो कितने constant हैं? One, two, three. There will be three dual variables. ठीक है? Because three constants are there. So let w1 W3, है ना? जितने कॉन्स्टेंट्स होंगे प्राइमल में डुअल वेरिएबल होंगे. सब बातें ध्यान. सो लेट W1, W2, W3 बी द डुअल वेरिएबल्स. ठीक है, फर्स्ट थिंग पर चल गए कि थ्री होंगे. नाउ
if the problem is of maximization type, the dual problem will become minimization type. Okay, function now it was representing by Z, you can take Z star or you can take W suppose. So what will happen now? I will write the objective function. So objective function, you will be having three dual variables, and what will be the cost value of these dual variable? Cost value kya likhu main? B1 C1 jo C1 X1 C2 X2 jo hota tha. So what is C1 here? 70. Yes, 70 W1 hai na. The right hand side constants will become the cost value. So 70 W1 plus 30 W2 plus 60 W3. It is the your it is your objective function. First step is done. Second, I will write the constants. So how many constants will be there in dual variable? For that you will see how many variables are there in the primal. You know, jitne variable honge utne hi constant honge dual variable mein. So you can see you have 1 2 3 variable. So constants kitne honge? 3. Now how I will write? So as I told you, I will take the transpose of this matrix. Jaise aapke paas yahan matrix A tha. If I will write the coefficient of matrix, how much it will be? 3 1 0. 3 by 3 ki banegi, dekhiye hai na, three variables hai. -1 1 4 2 -1 3. So I will take that transpose of this and I will write it here. So when you will take transpose, you know transpose means you will take 3 1 0, row will become column, column will become row. -1 1 4 2 -1 3. So I will write now. So I will write in this way, na. W1 coefficient, W2, W3. They will become now W1, W2, W3 coefficients. Okay. So what is first 3 W1 minus W2 plus 2 W3. Now what about sign? What about sign? Less than or greater than? So I told you when you have maximization problem, less than equal to sign agar hai to minimization mein ho jayega, hai na? Greater than, hai na? Ye sign actually depend karega in variable ke. Aap in variables ke sign dekhenge yahan pe. Isse nahi, yahan pe dekhenge. Agar variable positive hai to minimization mein sign greater ho jayega. Variable kyunki x1 aapka positive tha, to ye bhi aapka it will become positive, hai na? Ye rule likhaya tha humne ki agar primal mein maximization problem hai, if jth constant, if jth ith variable greater than equal to 0, then ith constant will be greater than equal to. So ith variable yahan pe first variable, second, third, tino variable positive hai, to tino constant aapke greater than equal to aayenge. Okay, so it will become greater than. Yahan pe kya aayega, what will be the value here? So cj ki value aayegi, cost value of primal objective function, hai na? So ye aa jayega 1, it will be 1. Then second I will take, so W1 here A transpose, W1 plus W2 minus W3 greater than equal to 2, hai na? Ye jo 2 hai second. And then third one will be 0 W1 means, so 0 ho gaya. So you have only 4 W2 plus 3 W3 greater than equal to 3. Okay, so three constants are there because three primal variables were there. Now I will see what is the value of W1, W2, W3. Hai na, ye kya honge? Positive honge, negative honge. So variable ke sign kis pe depend karenge? Constants pe. Agar prime maximization problem hai, primal constants less than hai, hai na? To uske corresponding jo variable hoga wo positive hoga. To aapka first less than hai, to W1 positive hoga. Second bhi less than hai, third bhi less than hai. So W1, W2, W3, they all should be positive. So it is your dual problem. Sir, हाँ बताइए. Sir, अगर x3 equal to 0 होता तो third वाली equation unrestricted होती. अगर x3 क्या होता? 0. नहीं, x3 अगर unrestricted होता तो equality है. अगर कोई equation equality में है तो उसके corresponding आपका variable unrestricted होगा. जैसे मान लीजिए third equation equal to 60 होती तो आपका W3 unrestricted आता, ठीक है? अच्छा, ठीक. या यहाँ पर अगर लिखा होता कि X3 is unrestricted, अगर X3 unrestricted होता तो dual की जो third equation constant होता ये क्या होता? Equal to 3. यहाँ equal to आता फिर, ठीक है? तो variable का relation जो है वो constant से है और constant का relation किससे है? Variable से.
वेरिएबल से ये है बस। कॉन्स्टेंट्स को देख के, कॉन्स्टेंट के साइन को देख के हम वेरिएबल के साइन लिखेंगे, और जो प्राइमल वेरिएबल है उसके साइन को देख के हम कॉन्स्टेंट्स के बारे में लिखेंगे। इज इट क्लियर? यस सर। इसमें आपकी कांति स्वरूप बुक में जो दिया हुआ है, इन्होंने इसको इस तरह की प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने के लिए क्या किया है, पहले इन्हें स्टैंडर्ड इक्वेशन से बनाया सबको। तो दे हैव यूज स्लैक वेरिएबल्स, पहले स्लैक वेरिएबल से आप पूरी इक्वेशन में बनाएंगे, फिर उसे कन्वर्ट करेंगे। तो वो एक लेंथी प्रोसेस है, आप ऐसे भी कर सकते हैं, है ना। वो मेथड मैंने अपने नोट्स पे भी एक्सप्लेन किया हुआ है, जो नोट्स मैंने शेयर किए हैं बुक में भी वैसे ही दे रखा है। उस मेथड से आप कर सकते हैं अगर आप समझना चाहें, लेकिन वो थोड़ा सा लेंथी बैठेगा। यहाँ पे आप डायरेक्ट लिख सकते हैं, बस आपको वो टेबल याद होनी चाहिए जो मैंने आपको बताई थी। टेबल याद है? एक बार लिख के दिखाऊं यहाँ पर, सब प्राइम डुअल वाली। हाँ वो जो लिखी थी, जो मैंने कहा था स्नैपशॉट ले लिया उसका टेबल का। अब वो तो है, है तो बस ठीक है। चलो तो लेट अस टेक वन मोर प्रॉब्लम, एक और प्रॉब्लम लेते हैं आपकी, मिक्स प्रॉब्लम लेते हैं जिसमें लेस और इक्वल दोनों हैं और मिनिमाइजेशन है। चलो यानी प्रॉब्लम ले लेते हैं, प्रॉब्लम नंबर 502 है ये। 501 आप अपने आप ट्राई करेंगे, पेज 131 पर है, होम असाइनमेंट दे रहा हूँ मैं, सिंपल प्रॉब्लम है। आई एम टेकिंग नेक्स्ट प्रॉब्लम 502, ये मिनिमाइजेशन प्रॉब्लम है इसलिए मैं इसे ले रहा हूँ। राइट द डुअल ऑफ मिनिमाइज ऑफ जेड इक्वल टू 4x1 प्लस 6x2 प्लस 18x3 सब्जेक्ट टू द कॉन्स्टेंट्स x1 प्लस 3x2 दिस इज x2 ग्रेटर देन इक्वल टू 3 एंड x2 प्लस 2x3 ग्रेटर देन इक्वल टू 5 एंड 3 वेरिएबल्स आ गया, x1 x3 अननोन्स हैं, है ना, एंड दे आर पॉजिटिव, इट इज गिवन दे आर पॉजिटिव। So I want to write his dual, है ना, ये आपका प्राइमल है जो दिया हुआ होगा उससे हमेशा प्राइमल मानेंगे। तो एज आई टोल्ड यू कि व्हेन आई कंस्ट्रक्टेड द टेबल, तो मैंने क्या बताया था, लेफ्ट हैंड साइड में मैंने प्राइमल लिया था और राइट में डुअल। तो आई टोल्ड यू कि अगर आपके पास मिनिमाइजेशन की प्रॉब्लम पहले, तो इसमें हमने ये मैक्स लिया था और ये मिनिमाइज लिया था, एंड देन वी जस्ट रूट सम सर्टेन नंबर ऑफ रूल्स। बट इफ यू हैव dual as a minimization problem, तो dual will become primal, primal will become dual, है ना। तो minimization problems में हमने क्या बताया था, first thing तो वही, firstly you will see how many cost variables, कितने variables होंगे भाई? Three होंगे, two होंगे, two. Two होंगे, क्योंकि two constraints हैं, है ना? But you have only two constraints, so you will be having two variables. तो मैंने मान लिया let W1 and W2 be the dual variables, या variables भी लिख सकते हैं, variables. So you have a minimization will become max. I am taking objective function W. 3, 5 will become cost values. So you will be having 3 W1 plus 5 W2. Okay. And now you know, because there are 3 variables, so how many constants will be there? 3, है ना? So you will firstly, you will have to write the matrix. तो आप direct इसको लिख सकते हो 1, 1, या अगर चाहें तो आप पहले इसकी matrix लिख दो फिर कर लो 1, 3, 0, देखो x3 इसमें नहीं है तो 0 and 1, 0, 2. So what about A transpose? A transpose, है ना? It is your 0, 1, 2 है यार। अच्छा sorry 0, 1, 2 yes 0, 1, 2 yes correct. So it is 2 by 3, है ना? So I will take its transpose. So it will become 3 by 2. 3 rows, 2 columns. 1, 3, 0, 0, 1, 2. Okay. 3 rows, 2 columns. तभी तो 3 constants आएंगे. तो first will be what? W1 plus 0 W2. चलो लिख दो 0 W2. Now as I told you, is for this I will see the constant के sign के लिए I will see the sign of variable.
है ना। तो यहाँ पर आपके पास मिनिमाइजेशन प्रॉब्लम है, तो जो मैंने टेबल बताई थी, टेबल आप खोलिए टेबल, उसमें डुअल वाला साइड देखिएगा। तो डुअल में जब मिनिमाइजेशन प्रॉब्लम थी, तो अगर आपके पास ith वेरिएबल इज पॉजिटिव, तो कॉन्स्टेंट क्या है, लेस देन है ना। उसमें मैंने बताया कि अगर डुअल में मिनिमाइजेशन प्रॉब्लम है एंड इफ योर ith वेरिएबल ग्रेटर देन इक्वल टू जीरो, सो व्हाट विल हैपन, द करस्पॉन्डिंग कॉन्स्टेंट विल बी व्हाट, लेस देन है ना, ये यहाँ पे टेबल में लिखा। तो बस तो आपके पास तीनों वेरिएबल पॉजिटिव है, तो इसका मतलब तीनों कॉन्स्टेंट यहाँ लेस आएंगे। तो आपको बस लेस देन इक्वल टू फोर है ना, ये फोर आ जाएगा। सेकंड कॉन्स्टेंट विल बी हाउ मच, थ्री डब्ल्यू वन प्लस डब्ल्यू टू लेस देन इक्वल टू सिक्स, एंड लास्ट वन जीरो डब्ल्यू वन प्लस टू डब्ल्यू टू लेस देन है ना। अभी जीरो को आप रिमूव, अच्छा जीरो हटा देंगे बाद में। और क्या बताया था कि इफ योर कॉन्स्टेंट पॉजिटिव है ना, यहाँ बताया था कि अगर योर ith कॉन्स्टेंट ग्रेटर देन इक्वल टू जीरो, या जो भी है ग्रेटर देन है मतलब पॉजिटिव है अगर, तो करस्पॉन्डिंग वेरिएबल क्या होगा, वो भी पॉजिटिव आएगा ग्रेटर देन है ना। तो आपके पास कितने, दो वेरिएबल्स हैं, क्योंकि दोनों कॉन्स्टेंट ग्रेटर देन इक्वल टू है, तो दोनों वेरिएबल आपके पॉजिटिव आएंगे, w1 ग्रेटर देन इक्वल टू जीरो, w2 ग्रेटर देन इक्वल टू जीरो। ओके, सो इट इज द, ये जीरो का आप टर्म हटा सकते हैं, यहाँ लिखा है नेक्स्ट स्टेप में जीरो विल रिमूव, सो इट विल बिकम द डुअल प्रॉब्लम। ओके, प्रॉब्लम नंबर 503 है, इसे भी आपने आप असाइनमेंट कॉपी पे करेंगे अपनी। एक इक्वालिटी वाली और ले लेते हैं, कोई इक्वालिटी वाली प्रॉब्लम है, हाँ एक इक्वालिटी वाली प्रॉब्लम और ले लेते हैं, उससे आपको थोड़ा अनरिस्ट्रिक्टेड वाली बात और समझ में आ जाएगी। सो आई एम टेकिंग प्रॉब्लम नंबर 504 पेज नंबर 132। राइट द डुअल ऑफ, राइट द डुअल ऑफ मैक्स ऑफ जेड इज इक्वल टू 2x1 प्लस 3x2। रिकॉर्डिंग चल रही है। प्लस x3 एंड subject to the cost trend 4x1 plus 3x2 plus x3 is equal to 6 and x1 plus 2x2 plus 5x3 is equal to 4. x1, x2, x3 they are positive of course. यहाँ पर ये नॉन पॉजिटिव मतलब they have given non rest है ना। नॉर्मली जब आपका प्राइमर बनाते हैं तो ये वेरिएबल्स को दे आर टेकिंग दैट दे आर सेटिस्फाइंग द फिजिबिलिटी कंडीशन, लेकिन ऐसा जरूरी नहीं है। प्रॉब्लम में ये दे मे बी इक्वल टू जीरो और दे मे बी लेस देन इक्वल टू जीरो है ना, निगेटिव भी हो सकते हैं ये, तो उसके अकॉर्डिंग हम साइन लेते हैं। तो यहाँ पर देखिए आपके पास बोथ द इक्वालिटीज, ऑल द कॉन्स्टेंट्स आर गिवन इन इक्वालिटी नाउ, सो हाउ मेनी dual variable, yes, how many dual variable, two, because two constants, so let w1 and w2 be the dual variables, so problem will become minimization, w is equal to 6 w1 plus 4 w2. Okay, now how many constants are there? Three, है ना? Three. Yes. So you will write the matrix A, 4, 3, 1, 1, 2, 5. I will take the transpose. 4, 3, 1, 1, 2, 5. Sure. So 4W1. First constant is 4W1 plus W2. अब यार you see. मैक्सिमाइजेशन प्रॉब्लम है एंड ऑल द वेरिएबल पॉजिटिव, तो कॉन्स्टेंट विल आल्सो ग्रेटर देन इक्वल टू है ना, जब ये ग्रेटर देन इक्वल टू होता है मैक्सिमाइजेशन में, तो द कॉन्स्टेंट विल आल्सो ग्रेटर देन इक्वल टू, तो दैट विल बी ग्रेटर देन इक्वल टू टू।
सिमिलरली थ्री डब्लू वन प्लस टू डब्लू टू ग्रेटर देन इक्वल टू थ्री एंड लास्ट डब्लू वन प्लस फाइव डब्लू टू ग्रेटर देन इक्वल टू वन. ओके नाउ व्हाट अबाउट डब्लू वन एंड डब्लू टू, व्हाट अबाउट द वेरिएबल. सो कॉन्स्टेंट्स आर इक्वालिटी है ना. सो व्हाट आई टोल्ड यू unrestricted variable. So W1 and W2 they are unrestricted. बस ये एक प्रॉब्लम जो है आपकी, मैंने इक्वालिटी आई और ले ली है तो यहाँ पे अनरेस्ट्रिक्टेड हो जाएंगे. ठीक है इक्वालिटी में, अगर यहाँ पर एक ही होता इक्वल टू तो मैं फिर एक ही W2 को लेता. फर्स्ट कॉन्स्टेंट का साइन देखते क्या है, उसके अकॉर्डिंग W1 का साइन लिखते हूँ. यहाँ पे बोथ द कॉन्स्टेंट्स आर इक्वालिटी, सो बोथ द dual variable are unrestricted. एक प्रॉब्लम और आपको दे रहा हूँ 505, इसे आप ट्राई करेंगे. ये प्रॉब्लम भी आपकी मिक्स का मतलब क्या, इसमें आपके इक्वालिटी भी है, लेस देन भी है, ग्रेटर भी है. इसे अपने आप ट्राई करोगे आप, ठीक है, अच्छी प्रॉब्लम है. तो नेक्स्ट वी हैव सम इम्पॉर्टेंट थ्योरम्स कॉल्ड ड्यूअलिटी थ्योरम्स. कुछ थ्योरम का प्रूफ मैं करूँगा, कुछ आप अपने आप समझेंगे उसे. तो नेक्स्ट वी हैव ड्यूअलिटी थ्योरम. देयर आर सम कपल ऑफ थ्योरम्स ड्यूअलिटी थ्योरम्स. फर्स्ट थ्योरम नंबर वन कह दे रहे हैं, थ्योरम वन जो मैं बार बार आपको बोल रहा था, द ड्यूअल ऑफ द ड्यूअल इज प्राइमल. द ड्यूअल ऑफ द ड्यूअल is the primal. Okay? मतलब आप पहले primal का dual करेंगे, उस dual का फिर dual निकालते हैं अगर तो वो primal हो जाएगा, है ना. A transpose of transpose is A, ये तो होता है. A transpose का transpose क्या होगा, ये तो आ जाएगा. आप पहले A का transpose करोगे dual के लिए, A transpose हो जाएगा. फिर A transpose का transpose करेंगे dual के लिए, वो A बन जाएगा. तो हम इसे प्रूफ करेंगे पूरा ऑब्जेक्टिव फंक्शन लेके. सो फॉर द सेक ऑफ कन्वीनियंस आई एम टेकिंग योर प्राइमल प्रॉब्लम इन मैट्रिक्स फॉर्म. मैट्रिक्स फॉर्म में हमें बार बार ज्यादा स्टेप लिखने की जरूरत नहीं होती है. कॉफिशेंट मैट्रिक्स को ऐसे नोट कर सकते हैं ना, सारे वेरिएबल्स को सम एक्स से. तो आई एम टेकिंग द मैट्रिक्स नोटेशन. तो लेट द प्राइमल बी, प्राइमल हम मैक्स ले रहे हैं, है ना, क्योंकि मैं मैक्स ही लेके चल रहा हूँ. आप मिनिमाइज लेके भी कर सकते हो, उसमें फिर डुअल से डुअल करोगे तो वो मिनिमाइज ही वापस आ जाएगा, है ना. आई एम टेकिंग द प्राइमल सपोज मैक्स है. सो लेट द प्राइमल बी मैक्स जी जेड इज इक्वल टू सी ट्रांसपोज एक्स. सी ट्रांसपोज एक्स आपको पता है कि आपके पास सी जो है वो कॉलम में होते हैं, तो मैं रो में होगा. तो अगर आप प्रोडक्ट कर रहे हैं तो यू ट्रांसपोज यू विल राइट, तभी तो सी वन एक्स वन आएगा. जब एक वेक्टर रो में होगा और एक कॉलम में तो इनटू क्या होती है, सी वन एक्स वन सी टू एक्स टू. इसलिए सी टी का वर्ड यूज करते हैं, सी ट्रांसपोज सब्जेक्ट टू सम ए एक्स लेस देन इक्वल टू बी एंड एक्स ग्रेटर देन इक्वल टू. अब यहाँ पर ये एक्स का मतलब सिंगल एक्स नहीं है, है ना. एक्स क्या है आपका, एक्स का मतलब आपके नंबर ऑफ अननोन्स है. अगर आर एन पर है तो एन होंगे, अगर थ्री है तो थ्री होंगे. X एक नोटेशन है, इस नोटेटिंग वेक्टर एक्चुअली, है ना. और A क्या है, यहाँ पर A कोफिशिएंट मैट्रिक्स है. जितने भी आपके पास कोफिशिएंट मैट्रिक्स जो भी आएगा डिपेंड करेगा कितने आपके पास कॉन्स्टेंट्स हैं, कितने वेरिएबल हैं, उतनी वाई उतनी एम क्रॉस एन की मैट्रिक्स बनेगी एंड ऑल X पॉजिटिव. ये हमने प्राइमल माना भाई. ओके तो आई वॉन्ट टू शो इट्स डुअल और डुअल इज प्राइमल. तो पहले इसका डुअल लिखते हैं और फिर उसका डुअल करेंगे. इज इट क्लियर. यस सर. चलो तो इट्स डुअल. डुअल आपको पता है क्या होगा, मैक्स का बन जाएगा मिन, मिनिमाइजेशन, है ना. और जेड स्टार लिख दे रहे हैं यहाँ पे, सपोज उसे कन्वर्ट करना है हमें तो डब्लू लिख दो जेड स्टार. अब यहाँ पर क्या आएगा, ये जो बी है ये तो आ जाता है. अभी आपने प्रॉब्लम करी कि ऑब्जेक्टिव फंक्शन क्या बन जाएगा, बी ट्रांसपोज डब्लू. डब्लू कितने होंगे, जितने भी आपके पास कॉन्स्टेंट्स होंगे,
है ना, अब b जितने हैं वही b मल्टीप्लाई में आ जाएंगे, तो इट विल बिकम b ट्रांसपोज w एंड सब्जेक्ट टू द कॉन्स्टेंट्स, क्योंकि आई एम टेकिंग ऑल x पॉजिटिव, तो प्राइमल अगर आपके पास प्राइमल मैक्स है पॉजिटिव है तो यू नो ऑल द कॉन्स्टेंट्स विल बी वॉट ग्रेटर देन इक्वल टू सी, है ना, यहाँ पे ग्रेटर देन का साइन आ जाएगा, एंड ऑल डब्ल्यू बिकॉज ऑल द कॉन्स्टेंट्स आर लेस देन इक्वल टू, सो ऑल द डब्ल्यू विल बी पॉजिटिव। ये बात बताइए समझ में आ गई नहीं? यस सर आ गई, है ना। यहाँ पर ए था तो ए ट्रांसपोज ले लिया मैंने, देखो ये तो बताया है डुअल में ट्रांसपोज हो जाएगा, एक्स की जगह पे आपके पास डब्ल्यूज आ जाएंगे, और जो ये बी था बी विल बिकम बी ट्रांसपोज, और जो सी ट्रांसपोज था वो यहाँ पर सी में आ गया ये, है ना, क्योंकि यहाँ पर आपके पास सी ये कॉल आ जाएंगे इस तरीके से। चलो तो ये इट विल बिकम योर डुअल। अब इसमें थोड़ी सी हम कैलकुलेशन करते हैं, तो मुझे इसका भी डुअल लिखना है, तो इसको अगर हम थोड़ा सा मिनिमाइजेशन प्रॉब्लम को अगर मैं मैक्सिमाइजेशन में करूं, है ना, विच कैन बी रिटन एज, पहले यहीं पर थोड़ा सा हम कैलकुलेशन करते हैं विच कैन बी रिटन एज। अब देखो अगर मुझे मिनिमाइजेशन प्रॉब्लम को मैक्सिमाइजेशन में चेंज करना है, तो मैंने आपको क्या बताया था कि हम इसको मैक्स लिख सकते हैं, मैक्स ऑफ माइनस डब्ल्यू कर सकते हैं ना, क्या हो जाएगा माइनस से साइन कर सकते हैं माइनस। अभी मैं इसी प्रॉब्लम को लिख रहा हूँ स्टैंडर्ड फॉर्म में, समझ कर लीजिए आप कि अभी आई एम जस्ट राइटिंग द डुअल इनटू मैक्सिमाइजेशन, जैसे हम उसमें क्या करते थे कि एवरी प्रॉब्लम शुड बी अ मैक्सिमाइजेशन टाइप, तो अभी मैंने डुअल का डुअल नहीं लिखा है, अभी मैं इस डुअल को अगर मैक्सिमाइजेशन में लिखना चाहूँ तो आई कैन राइट मैक्स ऑफ माइनस डब्ल्यू इज इक्वल टू माइनस बी ट्रांसपोज डब्ल्यू लिख सकते हैं, है ना। यस सर। और यहाँ पर भी अगर मैं माइनस से मल्टीप्लाई कर दूँ तो इट विल बिकम माइनस ए ट्रांसपोज डब्ल्यू लेस देन इक्वल टू माइनस सी, यहाँ माइनस से मल्टीप्लाई कर दें तो माइनस ए ट्रांसपोज हो जाएगा, डब्ल्यू तो वेरिएबल्स है, इक्वलिटी विल चेंज टू लेस देन, है ना, एंड डब्ल्यू विल बी सेम पॉजिटिव। समझ में आई बात नहीं? तो हमने क्या करा, अभी पहले इस प्रॉब्लम को ही मैक्सिमाइजेशन में दिखाया, ये बोथ आर द सेम प्रॉब्लम। अब नाउ आई विल राइट इट्स डुअल, क्योंकि मुझे शो करना है डुअल ऑफ द डुअल इज प्राइमल, तो अभी तो हमने डुअल को मैक्सिमाइज में लिख दिया पहले, नाउ आई विल राइट द डुअल, नाउ द डुअल ऑफ द डुअल, इसका डुअल है ना, डुअल ऑफ द डुअल मीन्स इस प्रॉब्लम का डुअल इज। अब देखो अभी आपके पास डुअल जो है ये एक तरीके से अब ये प्राइमल हो गया, इसका डुअल लिखना है, तो मैक्सिमाइजेशन की विल बिकम हाउ मच मिनिमाइज, है ना, करेक्ट, एंड न्यू ऑब्जेक्टिव फंक्शन विल बी देयर, सपोज जेड बार कह दिया हमने, कुछ न्यू फंक्शन आएगा और क्या होगा, ये जो माइनस सी है ये चला जाएगा आपके पास माइनस सी, इट विल बी कोएफिशिएंट, है ना, तो जो साइन है माइनस का माइनस के साथ ही जाएगा वो, और यहां पर क्या आ जाएंगे x, यही तो होगा x क्या होंगे। अब आपके पास कितने जितने कॉन्स्टेंट्स हैं, तो कितने कॉन्स्टेंट थे, जितने वेरिएबल थे, यही तो था, तो यहां पर x आ जाएगा सब्जेक्ट टू द, अब यहां पर क्या होगा देखो माइनस ए ट्रांसपोज का क्या हो जाता है, यहां पर इसका ट्रांसपोज, ट्रांसपोज ये तो करते थे हम, ट्रांसपोज ए का ट्रांसपोज, अब आपके पास ये प्राइमल है, इसका ट्रांसपोज हो गया माइनस ए ट्रांसपोज ट्रांसपोज, W की जगह पर यू आर हैविंग x नाउ, एंड यहाँ पे लेस देन इक्वल टू साइन थे मैक्स में, तो मिनिमाइजेशन में क्या हो जाएंगे ग्रेटर देन इक्वल टू, एंड माइनस बी विल कम हियर, है ना, जो भी W का कोफिशिएंट है दैट इज माइनस बी, एंड x विल बी हाउ मच ग्रेटर देन इक्वल टू जीरो, क्योंकि ऑल द कॉन्स्टेंट्स आर लेस देन इक्वल टू, सो ऑल द x लेस, ओके यस सर। अब देखो ये किसके इक्विवेलेंट है, इसको अगर आप देखें तो किसके, अब ये देखो माइनस साइन है, तो माइनस से अगर मैं मल्टीप्लाई कर दूं तो क्या बन जाएगा मैक्सिमाइज टाइप, मैक्सिमाइज है ना, तो यू कैन राइट विच इज इक्विवेलेंट टू मैक्स ऑफ जेड इज इक्वल टू सी ट्रांसपोज एक्स, है ना, मैंने माइनस साइन एडजस्ट कर दिया तो कितना बन गया ये
मैक्स हो गया तो माइनस सी का सी बन गया सी, और ए ट्रांसपोज ट्रांसपोज कितना होता है ए, है ना, और माइनस से यहाँ मल्टीप्लाई कर देंगे तो क्या बन जाएगा ए एक्स लेस देन इक्वल टू बी, इट विल बिकम ए एक्स लेस देन इक्वल टू बी, माइनस से आपने मल्टीप्लाई किया तो इक्वलिटी विल चेंज नियर लेस देन इक्वल टू हो जाएगा माइनस माइनस साइन करना एंड एक्स विल बी ग्रेटर देन इक्वल टू जीरो। तो ये आपकी वही ओरिजिनल प्रॉब्लम थी नहीं, देखो विच इज द ओरिजिनल प्रॉब्लम, ओरिजिनल का मतलब वही ओरिजिनल प्राइमल प्रॉब्लम, ओरिजिनल प्राइमल प्रॉब्लम, ओके। तो इन दिस वे यू कैन सॉल्व, यू कैन प्रूव दिस। यहाँ पर अगर आप यही चीज मिनिमाइज लेके चलते तो सेम ऐसे ही करते, अगर आप मिनिमाइज लेके स्टार्ट करेंगे तो आप उसका डुअल मैक्सिमाइज में लिखेंगे, फिर उस मैक्सिमाइज को बाय माइनस साइन से मिनिमाइज में कर सकते हैं और फिर यहाँ पर ये एडजस्टमेंट कर सकते हैं, ठीक है। yes, क्या भाई कैसे इस तरह बोल रहा हूँ, अभी नींद हो गया क्यों भैया, क्यों भाई दिव्यांशु अटेंटिव रहो क्लास में यार, ये क्लास रिकॉर्ड हो रही है कोई भी देख सकता है इसे, वीक ड्यूअलिटी थ्योरम, नेक्स्ट थ्योरम इज वीक ड्यूअलिटी थ्योरम, ओके वी हैव 6 मिनट्स, आई विल ट्राई टू प्रूव इट। व्हाट इट स्टेट्स वीक ड्यूअलिटी थ्योरम, लेट एक्स नॉट बी अ feasible solution, to the primal problem, कोई primal problem है आपकी, normally मैं primal problem maximization ही ले रहा हूँ, max z is equal to cx subject to ax less than equal to b, x greater than equal to 0, है ना, positive a है sign, सपोज x नॉट बी आर फीजेबल सॉल्यूशन, फीजेबल सॉल्यूशन क्या होता है भाई, है ना, द सॉल्यूशन है ना एनी पॉइंट विच इज सेटिस्फाइंग ऑल द कॉन्स्टेंट्स विद पॉजिटिव नॉन नेगेटिव कंडीशन आल्सो, वो फीजेबल सॉल्यूशन होता है और फीजेबल सॉल्यूशन में से ही हमें एक ऑप्टिमल सॉल्यूशन मिलता है, क्यों भाई, यस सर, है ना, तो फीजेबल सॉल्यूशन क्या हो गया, जो सारे कॉन्स्टेंट्स को सेटिस्फाई कर रहा होगा इंक्लूडिंग नॉन नेगेटिव कॉन्स्टेंट, तो आपको एक्स नॉट ऑन दिया कोई फीजिबल सॉल्यूशन है, सपोज ऑप्टिमल नहीं कर रहे ध्यान रखना फीजिबल, एंड डब्ल्यू नॉट बी आ फीजिबल फीजिबल सॉल्यूशन टू इट्स डुअल, सपोज डब्ल्यू नॉट आपका इसके डुअल का फीजिबल है, तो डुअल क्या होगी, यू विल योर डुअल विल बी व्हाट, मिनिमाइज ऑफ Z star is equal to B transpose W, इसका dual क्या लिखेंगे आप, minimize Z star B transpose W and constraints will be what, A transpose W greater than equal to C transpose W positive, ये तो minimization वाली problem नहीं है, तो ये कहना है कि suppose X not is the feasible solution of the primal, W not be the feasible solution of its dual, then C x नॉट यानी कि वो जो फीजिबल सॉल्यूशन है उसको अगर हम ऑब्जेक्टिव फंक्शन में रखें मैक्सिमाइज वाले, इट विल बी लेस देन इक्वल टू b ट्रांसपोज w, तो जो ऑब्जेक्टिव वैल्यू आएगी डुअल की वो हमेशा ग्रेटर देन इक्वल टू होगी ऑब्जेक्टिव वैल्यू ऑफ प्राइमल, देखो यानी कि इसका जो मैक्सिमाइजेशन वाली प्रॉब्लम का जो c x नॉट आएगा, ठीक है, वो लेस देन इक्वल टू होगा द मिनिमाइजेशन प्रॉब्लम ऑब्जेक्टिव फंक्शन बाय पुटिंग द वैल्यू डब्ल्यू नॉट, समझ में आई बात, यस सर, है ना, आपको लग रहा होगा यार ये मैक्सिमाइजेशन मैक्सिमाइज वैल्यू है, ये मिनिमाइज है, ये लेस देन आ रहा है लेकिन मैक्स वाला, है ना, yes, देखो चलो इसे प्रूफ करते हैं, समझ में आ गई वीक ड्यूटी थ्योरम, कि अगर मैक्सिमाइजेशन प्रॉब्लम मिनिमाइज मैक्सिमाइजेशन प्राइमल प्रॉब्लम है और मिनिमाइजेशन डुअल प्रॉब्लम है
और आपके पास एक्स नॉट और डब्ल्यू नॉट इसके फिजिबल सॉल्यूशन दे रखे हैं, तो आप कोई भी सॉल्यूशन अगर रखेंगे मैक्सिमाइज ऑब्जेक्टिव फंक्शन में, तो जो वैल्यू आएगी सी एक्स नॉट ये लेस होगी आपकी बी ट्रांसपोज डब्ल्यू नॉट से, यानी कि डुअल वाली वैल्यू का ऑब्जेक्टिव फंक्शन हमेशा बड़ा होगा प्राइमल ऑब्जेक्टिव फंक्शन से, है ना, इन द केस व्हेन प्राइमल इज मैक्सिमाइजेशन टाइप। तो लुक एट द प्रूफ, इसको मैं ग्राफिकली भी एक्सप्लेन कर सकता हूँ, पहले प्रूफ करते हैं फिर ग्राफिकली देखेंगे, टाइम कम रह रहा है क्योंकि। सो इट इज गिवन, क्या एक्स नॉट जो है फीजिबल सॉल्यूशन है, है ना, एक्स नॉट इज अ फीजिबल सॉल्यूशन ऑफ द प्राइमल, सो इट मींस व्हाट, इट विल सेटिस्फाई द कॉन्स्टेंट, क्यों भाई, वेयर एक्स नॉट विल बी ऑफ कोर्स पॉजिटिव, सेटिस्फाई करेगा नहीं इसको प्रॉब्लम में, एक्स नॉट में रखूंगा अगर तो लेस देन रहेंगे क्योंकि फीजिबल है, ओके एंड छोटा सा प्रूफ है इसका, ज्यादा बड़ा प्रूफ नहीं है, एंड इट इज आल्सो गिवन कि W नॉट इज द फिजिबल सॉल्यूशन फॉर दिस, तो W नॉट विल सेटिस्फाई दिस कॉन्स्टेंट्स, व्हाट विल हैपन, A ट्रांसपोज W नॉट विल बी ग्रेटर देन इक्वल टू T ट्रांसपोज, है ना, ये डुअल कॉन्स्टेंट को सेटिस्फाई करेगा, वेयर ऑफ कोर्स W नॉट इज आल्सो पॉजिटिव, जो फिजिबल होंगे ये आल्सो नॉन नेगेटिव, है ना, दिस इंप्लाई। अब अगर मैं इसका बोथ साइड ट्रांसपोज है, देखो अगर मैं बोथ साइड ट्रांसपोज कर दूं तो क्या होगा, आई कैन टेक द ट्रांसपोज ऑन बोथ साइड, सो इट विल बिकम ए डब्ल्यू नॉट, अगर हम आई एम टेकिंग द ट्रांसपोज ऑन होल्स बोथ साइड्स, आई एम टेकिंग द ट्रांसपोज ऑफ होल्स इन द नेक्स्ट स्टेप टेकिंग ट्रांसपोज, सो व्हाट विल हैपन, सी ट्रांसपोज ऑफ सी इट विल बिकम सी, ये कॉलम है तो रो बन जाएगा ना, इसे मैं लेफ्ट में लिख दे रहा हूं, इक्वालिटी विल बी सेम, इक्वालिटी में चेंज नहीं होता है यहां पर क्योंकि साइन से मल्टीप्लाई नहीं किया है, और ये कितना बन जाएगा W नॉट ट्रांसपोज A, ये इतना बन जाएगा, जब आप ट्रांसपोज ऑपरेट करते हैं यू नो ए बी ट्रांसपोज इज हाउ मच B ट्रांसपोज, ये तो होता है, तो जब आपने इसका ट्रांसपोज लगाया तो क्या हो जाएगा W नॉट ट्रांसपोज A हो जाएगा, इक्वालिटी वही है, मैंने बस C को लेफ्ट में लिख दिया है, इक्वालिटी चेंज नहीं हुई है, सी अब भी स्मॉलर साइड पे ही है, इज इट क्लियर, सो दिस इंप्लाइज दैट, अब मैं अगर दोनों साइड एक्स नॉट से मल्टीप्लाई कर दूं तो सी एक्स नॉट विल बी लेस देन इक्वल टू डब्ल्यू नॉट ट्रांसपोज ए एक्स नॉट, क्योंकि आपका एक्स नॉट पॉजिटिव था तो साइन चेंज नहीं होगा, आई एम मल्टीप्लाइंग विद द पॉजिटिव, तो साइन सेम लेस देन रहेगा, ओके, अब ए एक्स नॉट जो ए एक्स नॉट इज हाउ मच, ए एक्स नॉट इज लेस देन इक्वल टू बी, तो कैन आई राइट this is less than equal to W naught transpose B, है ना, I am taking the greater side on the greater right hand side, AX naught क्या था, since AX naught is less than B, so I am putting the higher value on the right hand side, तो equality में कोई फर्क नहीं पड़ेगा, okay,